घोड़े बेचकर सोने वाले लोगों के लिए 3 कूल गैजेट। नंबर 1 पर आता है स्टैंडिंग मैट अलार्म। ये अलार्म तो सुबह बजेगा, पर इसके बंद करने के लिए आपको अपने बेड से उठकर इस पर चढ़ना पड़ेगा, तब जाकर कहीं ये बंद होगा। नंबर 2 पर आता है NFC अलार्म। इस अलार्म को बंद करने के लिए आपको वहां जाना है जहां पर आपने रात के सोते समय NFC टैग रखा है, उस टैग पर मोबाइल रखना होगा, तब जाके ये कहीं बंद होगा। नंबर 3 पर आता है क्लॉक अलार्म। ये तो कमाल का अलार्म है। ये अलार्म तो सुबह बजेगा और बजने के साथ भगेगा। अगर आपने इसे पकड़कर बंद नहीं किया तो भागकर किसी और के घर चला जाएगा। आपको बस गलती से भी ये काम नहीं करना है।